गारमेंट में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको आस्तीन का कफ कैसे बनता है दिखाएंगे। आस्तीन का कफ, शर्ट का आस्तीन का कफ दिखाएंगे और सामना पट्टी बनना दिखाएंगे। और इसमें कुछ हल्का सा डिज़ाइन बना रहे हैं, वो डिज़ाइन भी दिखाएंगे, आप लोग देखिएगा। देखिए ये डिज़ाइन हम बना रहे हैं, ये बना कैसे है दिखाएं। कॉलर का तो हमने पहले डाल दिया था वीडियो में, आप लोग देखे होंगे, अगर नहीं देखे हैं तो देख लेंगे। कॉलर का भी हम नहीं डालेंगे। और ये शर्ट का खाली आस्तीन का कफ दिखाएंगे और सामना पट्टी कैसे बना है ये दिखाएंगे। पॉकेट में भी वही डिज़ाइन है, कॉलर में भी, सामने पट्टी, एकदम सिंपल में बेस्ट डिज़ाइन। आप देख करके इसको भी बना सकते हैं। देखिए ये सामने का पट्टी बनाएंगे, आज हम दिखाएंगे आपको सामने का पट्टी को। और ये आस्तीन का कफ है, आस्तीन का कफ है, इसमें भी एक डिज़ाइन डालेंगे हल्का सा, वो आपको दिखाएंगे। और कफ कैसे बनता है वो दिखाएंगे आपको। तो ये सामने का है, ये बच्चे का ड्रेस बना रहे हैं हम, तकरीबन 5 साल का, 4-5 साल का बच्चे का। तो ये देख रहे हैं आप सामना, ये सामना है। और यहाँ से आप देख रहे हैं ये मार्का है, ये जो कटिंग का मार्का होता है यहाँ का है ये मार्का। तो हम इसको आधा इंची बड़ा रख करके इसको हम यहाँ से काट देंगे इस तरह से। देखिए हम काट के हमने अलग कर रखा है और इसमें एक पाइपिंग लगाएंगे, एक ब्लैक पाइपिंग डालेंगे, आपको दिखाएंगे। और ये कफ है और ये 5.5 इंच का हमने काटा है कफ को, और इसको भी हम तैयार करके आपको दिखा रहे हैं। ये कफ का चौड़ाई है 2 इंच में 1 सेंटीमीटर कम है, और कपड़ा जब दोनों तरफ से लगेगा तो पूरा 2 इंच का कप आ जाएगा। तो ये 2 इंच का कप का चौड़ाई बनाने के लिए हम कप का पट्टी को ले रहे हैं 5.5 इंच। देखिए 5.5 इंच ही है, तो 5.5 इंच में हम इसको डिवाइड कर दे रहे हैं पट्टी को बनाने के लिए। ये तकरीबन 2 इंच से 1 सेंटीमीटर कम है। तो इस तरह से इसको दोनों को अलग कर दिए। यहाँ पर एक ब्लैक पाइपिंग देंगे आपको, वो दिखा रहे हैं हम सिलाई करके। और इसी तरह से इसको भी जो है सामने का पट्टी जो है, ये 2 टुकड़ा हम लिए हैं इसको। तो एक में जो है ब्लैक पट्टी बनेगा और एक में ब्लैक पाइपिंग बनाएंगे, वो हम सिलाई करके आपको दिखा रहे हैं। ये काला पट्टी हमने 1 इंच का लिया है, ये काला पट्टी को 1 इंच का काटे हैं। देखिए 1 इंच का है, और इसको एक चाप से हम दबा लिए हैं। और इतना कपड़ा है, इसको दूसरा साइड का भी हम दबा के आपको दिखाते हैं। यहाँ से आप मिला लेंगे इस तरह से, बिल्कुल मिला के, और इसको यहाँ पर रख करके, ये जो किनारी का धार है यहाँ से आपको चाप को जो है ये किनारी में इसको रख लेना है। हम इसको रख करके सिलाई मार रहे हैं। और ऊपर से हम जो है इसको हाथ के टिप से, इशारे से हम इसका सिचुएशन को ले लेंगे, बिल्कुल इस तरह से। हमने इसको मार लिया है सिलाई, ये पाइपिंग बन गया। यहाँ से आप ये ऊपर का धार में एक सिलाई मारेंगे इसको किनारी से इस तरह से। ये आपने देखा, इस तरह से हमने इसको बना लिया है। अब ये इसको क्या करेंगे, ये कफ का बकरम है कैनविस, इसको हम पेस्टिंग करेंगे आयरन से, ऐसे चिपका लेंगे इसको आधा आधी में रखेंगे, ऐसे बीच में फोल्ड कर लेते हैं। और ठीक इसका जो है आधा आधी में इसका सेंटर करके, और यहाँ से इसको हम ऐसे करके पेस्टिंग कर लेंगे। पेस्टिंग करके भी आपको दिखा रहे हैं अभी। इससे पहले हम सामना का पट्टी बना रहे हैं। सामना पट्टी भी इसी तरह का बनेगा जैसे हमने कप को बनाया है, उसी तरह से इसमें भी ये जो 2 पट्टी है इसके बीच में हम काला पट्टी लगाएंगे। ये पट्टी को, काला पट्टी में हमने 1 इंच का काट लिया है, और इसको एक चाप से हम सिलाई मारते हैं। इसको मिला करके इस तरह से दोनों को एक चाप से सिलाई मार लेंगे। देखिए इसको बराबर से इस तरह से पकड़ लीजिए और बराबर से इसको एक चाप से सिलाई मार लीजिए। पूरा मार लिया है सिलाई यहाँ से यहाँ तक। अब इसको पलट के इस तरह से, और ऐसे नाखून थोड़ा सा प्रेस कर ले नाखून से, और इसका किनारी में एक सिलाई ऊपर से मार ले।
देखिए इसको हमने वन साइड का मार लिया। अब दूसरा साइड का भी इसी तरह से ये वाला जो पट्टी रखा हुआ था इसको भी हम लगा लेंगे। इसी तरह से यहाँ पर भी इसको लगा लेंगे। ठीक है उसी तरह से बिल्कुल इसको भी ऐसी बराबर से रख करके यहाँ से हम चाप के हिसाब से इसको ले लेंगे। बिल्कुल ये देखिए चाप का धार जो है इसका, देखिए इसको हमने किनारे सिलाई ऊपर से मार लिया है। हम देख सकते हैं इसको जैसे कप का किया है वैसे सामना पट्टी का भी किए हैं। इसको इसमें भी पेस्टिंग लगेगा, इसमें भी पेस्टिंग लगेगा। देखिए सामने पेस्टिंग है, इसको पेस्टिंग करेंगे हमें भी आयरन से पेस्टिंग करके दिखाएंगे। उससे पहले एक पट्टी और है, बटन पट्टी, ये कांच पट्टी बनेगा। तो कांच पट्टी जो है ये बटन के साइड छाती के तरफ रहता है, जिधर पॉकेट रहता है पॉकेट का तरफ में रहता है ये। तो इसको देखिए हम कैसे करते हैं, यहाँ से इसको अटैच कर लेंगे, पहले सीधा तरफ पलट देंगे। ठीक है, देखिए इस पट्टी को बनाने के बाद में हमने ये उल्टा साइड से इसको ऐसे रख लेना है और रख करके हम इसको एक चाप का सिलाई मार लेंगे, नीचे से बराबर कर लेंगे और इधर से एक चाप का सिलाई मार लेंगे। दोनों पट्टी को इस तरह से हम एक चाप से देखिए हमने मार लिया इसको सिलाई। अब दिखाते हैं इसको, ये सिचुएशन इस तरह से इसको कर लेना है और ये इस तरह से यहाँ से पट्टी बन जाएगा। इसके अंदर में हम कैनवस डालेंगे, बकरम डालेंगे और फिर पट्टी इस तरह से तैयार हो जाएगा। एक सिलाई यहाँ मारेंगे, एक सिलाई यहाँ मारेंगे। देखिए इसका जो है ये राउंड शेप नीचे है, ऊपर इधर वाला है और यहाँ से ये उल्टा साइड है और ये सीधा साइड है। ये हम सीधा साइड में इसको पलटी करेंगे। इसको जो है यहाँ से हम एक चाप का सिलाई ले लेते हैं। ये देखिए इसको मार लिया हमने। इसको थोड़ा नाखून से इस तरह से प्रेस कर लेना है और फिर इस तरफ पलटी करके और ऐसे ले लें यहाँ से और फिर एक किनारे में इधर एक तो इधर सिलाई मार लें। ये हमने मार लिया, अभी किनारे में भी मारेंगे, भी दिखाएंगे पक्का करके। यहाँ से देखिए इसको फिर इधर किनारे का हम मार लेंगे इसको भी। ये देखिए कंप्लीट हो गया ये। ठीक है, ये सामना है, ये वाला जो हमने पट्टी लगाया था, इसको देखिए हम पेस्टिंग कर रहे हैं। ये है पेस्टिंग है इसका और यहाँ से हम इसको, ये जो लकीर यहाँ दिख रहा है, इसी लकीर के हिसाब से हम इसको पेस्टिंग बैठा रहे हैं। इसके ऊपर बराबर से नीचे से थोड़ा सा मोड़ने का हिस्सा यहाँ पर छोड़ देना है, ऊपर से भी थोड़ा छोड़ देना है और इस तरह से इसको आयरन से पेस्टिंग कर लेंगे। तो ये कपड़ा जो है इसको हम इसे मोड़ लेंगे। इसको हमने मोड़ लिया। अब यहाँ से इसको ऐसे पलट देंगे। ये देखिए ये पलट दिए इस तरह से। अब ये सिचुएशन तैयार हो गया है। सामने का पट्टी सिलाई मार लेंगे, कंप्लीट हो जाएगा ये सामने का पट्टी। ठीक है, अब ये कप है, ये कप है
ये कप का ये देख लिए हमने इसको आयरन मार लिया है। अब ये कप का बकरम ये वाला है और इसका बीच से जो है हम हाफ एंड हाफ कर लिए हैं इसको तोड़ करके। अब इसको यहाँ से भी हम सेंटरिंग में इसको रख लेंगे इस तरह से, सेंटरिंग में रख करके दोनों तरफ से चारों तरफ से इस तरह से इसको पेस्टिंग कर लेते हैं। इसमें हमने डिज़ाइन बनाया है ये अलग बात है, अगर डिज़ाइन नहीं भी होता है प्लेन है कफ बनाना है तो प्लेन कफ को भी इसी तरह से आप पेस्टिंग करेंगे। समझ लिए 2 इंच का ये है तो ये 5 इंच काटा जाता है कफ का कपड़ा को, और इस तरह से आधा इंची इस तरफ मोड़ने का रहता है और उस तरफ भी आधा इंची मोड़ने का रहता है। ये देखिए इस तरह से हमने मोड़ लिया और फिर इसको क्या करेंगे यहाँ से इसको इस तरह से ले लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा ये कफ का पूरा तैयारी हो गया। ठीक है, अब हम अटैच करके इसको कप को दिखाते हैं, कप कैसे अटैच होता है उसको भी हम दिखा देंगे। यह है, अब हम ये आस्तीन है और इधर टिक लगा हुआ देखिए ये उल्टा है और इधर उल्टा है, तो हम इसको उल्टे साइड से पहले इसको सिलाई कर लेंगे। देखिए ये कप को इस तरह से रख लीजिए इसको, और यहाँ पर इसको ये सीधा साइड में इसको इस तरह से रखेंगे। ठीक है, ये भी सीधा है और ये भी सीधा है। ठीक है, और इस तरह से जो है यहाँ पर रख करके ये देखिए ये बैक साइड का ये जो ऊंचा साइड रहता है ये बैक साइड होता है, ये ढलान वाला है सामने का साइड रहता है। तो अभी इसमें एक टेकिन डालेंगे यहाँ पर ही हम इस तरह से, ये बैक साइड का जो है सिचुएशन में यहाँ पर एक टेकिन डालते हैं। ठीक है, टेकिन डाल करके इसको हम सिलाई कर लेंगे इस तरह से। देखिए यहाँ से एक चाँप पे हम सिलाई मारेंगे, हल्का से एक बैक साइड में एक टेकिन आएगा। कभी कभी होता है कि ज़्यादा कपड़ा रहता है, ढीला आस्तीन रहता है तो दोनों साइड भी दिया जाता है, मगर इसमें ज़्यादा बड़ा टेकिन नहीं है तो हम एक ही साइड में टेकिन दे करके इसको बना दे रहे हैं। तो देखिए पलट दीजिए, पलटने के बाद में ये नीचे का हिस्सा को प्रेस कर लीजिए और यहाँ से फिर ये जो था यहाँ पर हमने मोड़ा है इसको एक चाँप का सिलाई भी मारना है। यहाँ से एक चाँप से इसको सिलाई ले लीजिए। और फिर यहाँ से इसको ये बकरम को यहाँ से बराबर से इस तरह से ले लीजिए, यहाँ से इसके किनारे के धार से यहाँ से सिलाई ले लीजिए। इसी तरह से उस तरफ का भी सिलाई होगा। ये देखिए इस तरफ का भी इस टाइप से सिलाई ले लेना है, दोनों साइड हो गया। अब इसको इस तरह से मोड़ करके यहाँ से यहाँ ऐसे मोड़ें और इसको पलट दें। ठीक है, इस तरफ का भी वैसे पलट देना है, ये कोना से एक कोना ले करके ऐसा कोना करके इसको पलट दें। और कोई चीज़ से इसको होगा तो इसका कोना को निकाल लें, इस तरह से कैंची के धार से थोड़ा सा कोना निकाल लें। इसको एक चाँप से पूरा इस तरह से सिला ले लेंगे। ठीक है, तो आप लोगों ने देखा ना मैंने कप कैसे तैयार किया, आप भी इसको तैयार कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसमें कोई परेशानी का बात नहीं है। हाँ, ये देखिए कंप्लीट हो गया। ठीक है, आस्तीन का कप तैयार हो गया। तो सिलाई किनारे किनारे मारना है इसमें। ये देखिए पट्टी सामने का तैयार। अच्छा लगा हो तो मेरा वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा, और जो नए लोग हैं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इससे हम लोग का हौसला बुलंद होता है और नया नया वीडियो अच्छा दिखाएंगे आप लोग को। आप लोग देखते रहिए। दुआ में देखिए। अल्लाह हाफ़िज़।